और यहाँ से पानी जो है रिजर्वायर शुरू होता है तालागढ़ डैम का, और ये ढिकाला और रामनगर तक लैंसडाउन तक यहाँ से पानी भरा हुआ है। कट्टा ले आओ। अभी तो नहीं बढ़ा, वो तो जो छूट गया था ना वो काट रहा हूँ। कृष्णा अरे काम तो करते ही ना, मत देखो ना इधर रखे नहीं करते हैं।
तो काटी दूँ तेल के अंदर तो कुछ का बैठ रहा था बराबर में ना। पत्थर है इधर ऊपर ऊपर चलेंगे किनारे पे। चलने फिरने के लिए जगह बन जाती है फिर ना। एक ग्राइंडर तो होना ही चाहिए वैसे धार बनाने के लिए। बुलाया है ना।